नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश लखनऊ से बीकेबी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं सभी लोग ठीक होंगे। देखिए, CHSL 2019 का टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है और अभी मैं आपको ले जाता हूं टाइपिंग टेस्ट का जो रिजल्ट आया हुआ है उस पर मेन स्क्रीन पर। और करीब 28 आप अभी थोड़ी देर में MTS 2020 का भी आ जाएगा, अभी मैं उसको भी बताऊँगा। फ़िलहाल मैं अभी CHSL के ऊपर जा रहा हूँ। ये देखिए, कंबाइंड डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के बारे में स्किल टेस्ट। ये देखिए, मात्र 13,000 कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए हैं DV के लिए। और जो डिटेल्स ऑफ एरर परसेंटेज 9 मार्च को बताया जाएगा। 9 मार्च से 31 मार्च तक हम लोग देख सकते हैं क्या है क्या नहीं है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत जल्दी किए जाएंगे। तो ये CHSL का रिजल्ट आया हुआ है टाइपिंग टेस्ट का। अभी मैं देखता हूँ मेरा हुआ है कि नहीं, मैं अभी चेक नहीं किया हूँ क्योंकि लिस्ट नहीं आई थी, इसलिए अब देखते हैं हुआ है कि नहीं मेरा। आप ही के सामने मैं देखूंगा, सबके सामने। 28 फरवरी ये रिजल्ट मैंने अभी खुद चेक नहीं किया है, अभी सबके सामने ही चेक करूंगा मैं कि हुआ है कि नहीं हुआ है। थोड़ा सा नर्वस है, बहुत दिन बाद रिजल्ट आ रहा है ना, इसलिए। विवेक कुमार। तो आप लोगों को बता दें, टाइपिंग टेस्ट में मेरा हो चुका है। ये देख सकते हैं, ये मेरा ही नंबर है। जल्दी CHSL MTS 2020 का रिजल्ट आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए सब मिलते हैं नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।